जानवरों को मशीनों के साथ मिलाकर बेहद ही पावरफुल और एडवांस मशीन बनाया जाए तो वो कैसे दिखेंगे? नंबर 1, अगर राइनो के साथ बुलडोजर को मिलाया जाए तो कुछ ऐसा खतरनाक बनेगा। नंबर 2, अगर रोबोट को वुल्फ के साथ मिलाया जाए तो ऐसा मशीन बनेगा। नंबर 3, अगर चीता को सुपरकार के साथ मिलाया जाए तो ऐसा पावरफुल मशीन बनेगा। उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चीता प्लस सुपरकार। नंबर 4, अगर मैकेनिकल को बर्ड के साथ मिला दिया जाए तो कुछ ऐसा खतरनाक बनेगा।